आप जो ये धुन सुन रहे हैं, ये धुन है ओ नंदा सुनंदा तू दैनी है जाए। आपको मैं लेके चलता हूँ सीधे उत्तराखंड। उत्तराखंड में अल्मोड़ा, अल्मोड़ा में चितई मंदिर। ये चितई मंदिर इतना फेमस है, यहाँ के भगवान इतने साक्षात्कार हैं। अगर आपकी कोई भी समस्या है, एक पत्र लिखें, उस पत्र में अपनी समस्या लिखें। समस्या सॉल्व होने के बाद आप भगवान के मंदिर में जाएँ, वहाँ पर एक पीतल की घंटी चढ़ाएँ, आपकी पूरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जय हो प्रभु चितई गोलजू।